अर्थक्वेक्स जो हैं वो टेक्टोनिक स्ट्रेस से किस तरह से सेस्मिक डिजास्टर में चेंज हो जाते हैं, हम आज वो पढ़ेंगे। अर्थक्वेक्स आर द सडन रिलीज ऑफ स्टोर्ड एनर्जी विद इन द अर्थ। तो अर्थक्वेक क्या है? अर्थक्वेक जो है वो एक सडन रिलीज है, जो अर्थ के अंदर एनर्जी स्टोर्ड होती है, जब वो सडनली रिलीज होती है तो फिर अर्थक्वेक आते हैं। दिस प्रेजेंटेशन जो है, ये प्रेजेंटेशन मूव्स फ्रॉम ओरिजिन ऑफ टेक्टोनिक स्ट्रेस टू फॉल्ट रप्चर, सेस्मिक वेव्स, अर्थक्वेक मेजरमेंट, हजार्ड्स एंड डिजास्टर्स मिटिगेशन। ये जितनी भी प्रेजेंटेशन है, जितनी भी आप स्लाइड्स देखेंगे, उसमें आप ये चीजें देखेंगे कि किस तरह से इंटीरियर ऑफ अर्थ या टेक्टोनिक प्लेट्स की मूवमेंट्स के बाद में किस तरह वो हमारे अबव द अर्थ क्रस्ट को इफेक्ट करती हैं, कौन कौन सी वेव्स इसमें इंक्लूडेड रहेंगी, कितने ही मेजरमेंट्स हम यूज कर सकते हैं, कितना हजार्डियस है हमारे लिए अर्थक्वेक्स। नाउ अर्थक्वेक इन वन इक्वेशन। अब हम अर्थक्वेक को समझते हैं। तो अर्थक्वेक क्या है? अर्थक्वेक ये है जब अर्थ की एनर्जी, जो स्टोर्ड एनर्जी है, वो रिलीज होती है, सडन रिलीज होता है, दैट इज अर्थक्वेक। टेक्टोनिक फोर्स जो है वो कॉन्टिन्यूसली क्या करती है, वो स्ट्रेस बना के रखती है रॉक्स के ऊपर। जो टेक्टोनिक फोर्सेस है वो स्ट्रेस बना के रखती हैं रॉक्स के ऊपर। रॉक्स जो क्या करते हैं, वो रिस्पॉन्ड करते हैं बाय डिफॉर्मिंग और प्रोड्यूसिंग स्ट्रेन्स। कभी कभी क्या होता है, द फ्रिक्शन अलोंग द फॉल्स मे प्रिवेंट रॉक्स फ्रॉम मूविंग इमीडिएटली। तो जो फ्रिक्शन है उसकी वजह से रॉक इमीडिएट तो मूव नहीं करते हैं, बट जैसे जैसे जो स्ट्रेस है वो बढ़ता जाता है तो रॉक अपनी स्ट्रेंथ को से ब्रेक हो जाते हैं, रॉक की जो स्ट्रेंथ है वो ब्रेक हो जाती है, और फिर हमें सडन फॉल्ट मूवमेंट जो कॉज होती है उसकी वजह से इलास्टिक रीबाउंड क्रिएट होता है। और जब द स्टोर्ड इलास्टिक एनर्जी इज रिलीज्ड एज अ सेस्मिक वेव्स, वो वेव्स में रिलीज होती हैं, और यही वेव्स जो हैं PSL वेव्स के बारे में हम आगे पढ़ेंगे, इनकी वजह से अर्थक्वेक्स जो है वो आते हैं। और ये वेव्स आपकी सॉलिड, लिक्विड और गैसेस से भी ट्रेवल कर सकते हैं। Now, here you have to understand that what is the difference between focus and epicenter. Focus और epicenter में basically difference क्या है? तो focus, here you can see in this picture also, जो अर्थ के इंटीरियर, जहां से आपका अर्थक्वेक शुरू हो रहा है, तो that is a focus, that is the focus. और ठीक इस फोकस के ऊपर, अर्थ क्रस्ट के ऊपर जो पॉइंट है, that is called epicenter, that is called एपिसेंटर। उसे हम क्या कहेंगे? उसे हम कहेंगे एपिसेंटर। सो हियर इन द डेफिनेशन आल्सो, the point inside the earth where an earthquake rupture begins, it is the source point of seismic energy release. और epicenter क्या है? Point on earth surface directly above the focus, यानी कि ये डायरेक्टली अबव है फोकस के, डायरेक्टली अबव है फोकस के। यूजुअली एक्सपीरियंस स्ट्रॉन्ग शेकिंग, जब भी आपका अर्थक्वेक आएगा तो ये experience strong shaking, although actual intensity depends on several factors. जो actual intensity है वो different factors के ऊपर डिपेंड करती है। फोकस की जो डेप्थ है वो शेलो डेप्थ होगी आपकी 0 to 70 किलोमीटर्स, इंटरमीडिएट डेप्थ होगी आपकी 70 to 300 किलोमीटर्स, वहीं आपकी जो डीप डेप्थ रहेगी, डीप रहेगी, वो फोकस रहेगा 300 to 700 किलोमीटर्स। नाउ वी विल टॉक अबाउट दैट क्यों अर्थक्वेक्स हो रहे हैं, व्हाई द अर्थक्वेक्स आर अकरिंग। द मेन कोर्स या द मेन कॉज जो है अर्थक्वेक होने का है टेक्टोनिक स्ट्रेस, वो है आपका टेक्टोनिक स्ट्रेस। और वो क्यों टेक्टोनिक स्ट्रेस हो रहा है, why the tectonic stress is happening? तो it is happening just due to the movements of lithospheric plates. हम सब ये तो जानते हैं कि जो अर्थ है, अर्थ क्रस्ट है, जो अर्थ है उसका चाहे इंटीरियर हो चाहे आउटसाइड हो, वो डिफरेंट प्लेट से बना है। तो जब इन प्लेट्स में मूवमेंट होती है तो हमारे अर्थक्वेक्स आते हैं। When stress accumulates along a fault, रॉक्स में डिफॉर्म एंड इवेंचुअली रप्चर और स्लिप सडन। अब क्या होता है, जब फॉल्ट्स के पास में आपका स्ट्रेस जो है वो एक्यूमुलेट होता है तो रॉक्स जो है या तो डिफॉर्म हो जाएंगे या इधर से उधर स्लिप हो जाएंगे, और जब ये इधर से उधर स्लिप होंगे तो आपके पास आपको सडन वाइब्रेशंस फील होंगी। वॉल्केनिक अर्थक्वेक्स कैन ऑकर बिकॉज ऑफ मैग्मा मूवमेंट। अब जो वॉल्केनिक अर्थक्वेक्स है वो आपके मैग्मा मूवमेंट्स की वजह से आते हैं, क्योंकि वॉल्केनो के नीचे जो प्रेशर है वो चेंज हो रहा है, तो उसकी वजह से आपकी
सडन मूवमेंट्स आएंगी। Changes in the weight of Earth crust can also cause isostatic adjustments and sometimes trigger earthquakes. Certain human activities such as mining, इनकी वजह से भी आपके earthquakes arise होते हैं। Earthquakes do not occur only at plate boundaries. अब हम ये नहीं समझेंगे कि हाँ जहाँ से प्लेट मूव कर रही हैं, जहाँ से प्लेट्स की बाउंड्री है, earthquake वहीं आ रहे हैं। नो, earthquake आपके इंट्राप्लेटेड भी हो सकते हैं। अगर अर्थक्वेक्स को ढंग से समझना है तो वी हैव टू अंडरस्टैंड इलास्टिक रीबाउंड थ्योरी। इलास्टिक रीबाउंड थ्योरी को समझेंगे जो हमारे को प्रपोज की है H.F. रीड ने 1910 में। इलास्टिक रीबाउंड थ्योरी के अंडर क्या होता है कि हमें समझाया जाता है कि किस तरह आपके अर्थक्वेक्स आते हैं। Rocks on either side of a fault may be slowly deformed by tectonic forces while friction locks the fault. अब क्या है, फ्रिक्शन की वजह से लॉक्स जो फॉल्ट है वो लॉक्ड है, बट जब स्ट्रेस कंटिन्यू जो है वो बिल्ड हो रहा है तो अब क्या होता है कि रॉक स्टोर इलास्टिक स्ट्रेन एनर्जी। रॉक्स में जो इलास्टिक स्ट्रेन एनर्जी है, व्हेन द एक्यूमुलेटेड स्ट्रेस बिकम्स ग्रेटर, और वो स्ट्रेस हमारा ग्रेटर होता ही जा रहा है, तो फिर रॉक्स की रेजिस्टेंस पावर जो है वो खत्म हो जाती है और फिर सडन मूवमेंट्स होती है रॉक्स में। और यही सडन मूवमेंट जो है एनर्जी रिलीज करती है जिससे सेस्मिक वेव्स पैदा होती हैं। पी वेव्स, एस वेव्स, दैट इज प्राइमरी वेव्स, सेकेंडरी वेव्स एंड आपकी एल वेव्स फॉर्म होती हैं, और इन्हीं वेव्स की वजह से आपको अर्थक्वेक्स फील होते हैं। After the earthquake, the rocks have moved to a new position and cycle of stress accumulation begins again. ऐसा नहीं है कि वो एक बार earthquake आ गया तो उसके बाद में वो नहीं आएगा। फिर क्या होता है कि rocks हमारे फिर एक नई पोजीशन में आ जाते हैं, अगेन स्ट्रेस accumulate होता है और अगेन ये प्रोसेस बिगिन हो जाता है। यू कैन सी इन द पिक्चर ऑल्सो, जैसे द फर्स्ट वन शोज दैट स्ट्रेस बिल्ड हो रहा है फॉल्ट के ऊपर, द क्रैक्स के ऊपर आपको दिख रहा है कि स्ट्रेस जो है वो बिल्ड हो रहा है। उसके बाद में सेकेंड में जो है इलास्टिक डिफॉर्मेशन हो जाता है, देन सडन रप्चर होता है, सडन मूवमेंट होता है, और सडन मूवमेंट के बाद में आप क्या करते हैं, फील कर पाते हैं ये वेव्स आ रही हैं, पीएसएल वेव्स आ रही हैं जिनकी वजह से आप अर्थक्वेक को फील करेंगे एंड देन अगेन रीबाउंड एंड अर्थक्वेक थ्योरी फिर से हमारी रीस्टार्ट हो जाएगी। फॉल्ट, अब हम करेंगे बात फॉल्ट की। तो फॉल्ट क्या है? फॉल्ट जो है वो एक फ्रैक्चर है, ये जोन ऑफ फ्रैक्चर्स है अर्थ क्रस्ट के बीच में, एक फ्रैक्चर की तरह है, और वही फ्रैक्चर के थ्रू जो है वो हमारे रॉक्स मूव करते हैं। तो मेजर फॉल्ट्स हैं हमारे जो हमारी कैटेगरीज हैं वो है नॉर्मल फॉल्ट, रिवर्स फॉल्ट, थ्रस्ट फॉल्ट एंड स्लिप फॉल्ट। यू कैन सी इन द पिक्चर ऑल्सो द फोर कैटेगरीज आर ऑल्सो shown in the way of picture here. Normal fault, these are the normal faults. ये है हमारा नॉर्मल फॉल्ट, ये है हमारा रिवर्स फॉल्ट, ये है हमारा रिवर्स फॉल्ट, ये द लाइन, ये है हमारा थ्रस्ट फॉल्ट, देखिए इसमें रॉक की मूवमेंट कैसे हो रही है, और लास्ट वन इज स्ट्राइक स्लिप फॉल्ट। Seismic waves. We will talk about seismic. So how many seismic waves do we have? We have P wave, S waves and surface wave. So we will talk about the P waves. P waves को हम लोग primary waves भी कहते हैं. We often call it primary waves. हम कहते हैं primary waves. Fastest seismic waves हैं. ये longitudinal है और इनकी खासियत है कि ये सॉलिड से, लिक्विड से और गैसेस तीनों से ही ट्रेवल कर सकती हैं। और सबसे पहले आप देखेंगे कि आपको पी वेव ही अराइव करती हैं सेस्मिक स्टेशन पे। सेस्मिक स्टेशन पे आपके पास पी वेव्स ही अराइव होती हैं। उसके बाद हम चलेंगे एस वेव्स के ऊपर। तो एस वेव्स को हम फर्दर कहते हैं सेकेंडरी वेव्स, वी कॉल इट सेकेंडरी वेव्स। और सेकेंडरी वेव्स जो है वो स्लोअर है देन योर पी वेव्स। पी वेव्स से ये स्लोअर है, ट्रांसवर्स है ये नेचर में, जहां हमारी पी वेव्स लॉन्गिट्यूडनल थी, नेचर में ये ट्रांसवर्स हैं, और ये सिर्फ सॉलिड से ट्रेवल कर सकती है। तो दीज कैन ओनली ट्रेवल थ्रू सॉलिड, और ये आती हैं आपके पी वेव्स के बाद में, यानी कि ये आपके जो सेस्मिक स्टेशंस में पी वेव के बाद पहुंचेंगी। We will talk about the surface waves. अब surface wave traveling mainly along earth surface.
जनरली स्लोअर देन बॉडी वेव्स, बॉडी वेव से स्लोअर है, बट ये प्रोड्यूस करती हैं स्ट्रॉन्ग ग्राउंड मोशन, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्टिव होती हैं सरफेस वेव्स। हेयर यू कैन सी इन द डायग्राम ऑल्सो पी वेव्स बताई हुई हैं, एस वेव्स एंड सरफेस वेव्स। सरफेस वेव्स दो कैटेगरीज में डिवाइडेड है फर्दर, लॉन्ग वेव और रिले वेव्स में। हमने क्या पढ़ा, पी वेव्स की खासियत है दे कैन ट्रैवल थ्रू सॉलिड, लिक्विड एंड गैस, वेयर एज हमारी एस वेव्स जो है सिर्फ सॉलिड से ही ट्रेवल कर रही हैं। पी वेव हमारी सेस्मिक स्टेशंस पे पहले पहुंचती हैं, फिर हमारी एस वेव्स पहुंचती हैं, उसके बाद बात करेंगे सरफेस वेव्स। तो इसमें लव वेव्स हैं जो हॉरिजॉन्टल शेकिंग लेके आती हैं साइड टू साइड, इस तरह की शेकिंग। वहीं हमारी रेले वेव्स जो है वो रोलिंग मोशन, अप एंड डाउन मोशन में आपके अर्थक्वेक्स को लेके आती हैं। नाउ लिक्विड कोर कॉन्सेप्ट हमारे को कैसे समझ आया, हाउ वी हैव अंडरस्टूड अबाउट द लिक्विड कोर क्वेश्चन। तो ये हमें समझ में आया कि अर्थक्वेक जनरेट सेस्मिक वेव्स, अर्थक्वेक से एज वी ऑल वी हैव स्टडीड दैट अर्थक्वेक से सेस्मिक वेव जनरेट हो रही है जो है पी, एस और एल। अब क्या होता है, साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया जो एस वेव है वो पास नहीं कर रही है आउटर कोर को। अब अगर अगर वो आउटर कोर को पार नहीं कर रही है तो एज वी नो द नेचर ऑफ एस वेव्स की वो लिक्विड को पास नहीं कर पाती हैं, दे कैन नॉट ट्रेवल थ्रू द लिक्विड। तो अब हमारे साइंटिस्ट को ये चीज समझ में आई कि दैट आउटर कोर जो आउटर कोर है वो लिक्विड है, वो क्या है, लिक्विड है। पी वेव जो है वो आपकी लिक्विड से भी ट्रेवल कर रही है, बट आपकी जो एस वेव्स है वो नहीं ट्रेवल कर पा रही है। तो उससे हमें एक कोर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया अर्थ के इंटीरियर का, दैट आउटर कोर इज लिक्विड इन द नेचर। तो इससे हमें अर्थ का लेयर मॉडल जो है वो बनाने में आसानी हो गई, अर्थ का हम लोग लेयर मॉडल जो है, लेयर डायग्राम बना पाए। ये क्लासिक एग्जाम्पल भी है कि ये इनडायरेक्ट एविडेंस है जिससे हमें अंडरस्टैंड हुआ अर्थ का स्ट्रक्चर, इंटीरियर स्ट्रक्चर ऑफ द अर्थ। नाउ we will talk about the seismograph and seismogram. Seismograph क्या होता है? Seismograph detects ground vibration using a sensor system. Seismograph आपका डिटेक्ट करता है ग्राउंड वाइब्रेशन को सेंसर सिस्टम के थ्रू। ड्यूरिंग एन अर्थक्वेक द ग्राउंड मूव्स while the इंस्ट्रूमेंट जो है वो स्टेबल रहता है ड्यू टू इनर्शिया, इनर्शिया की वजह से आपका इंस्ट्रूमेंट क्या रहेगा, स्टेबल रहेगा। द रिलेटिव मोमेंट इज कन्वर्टेड इनटू अ रिकॉर्ड कॉल्ड, और वही जो रिलेटिव मोमेंट्स है वो कन्वर्ट हो जाती हैं एक रिकॉर्ड में, और उस रिकॉर्ड को हम सिस्मोग्राफ कहते हैं, सिस्मोग्राम कहते हैं। अब हम हमारे समझने वाली बात क्या है कि सिस्मोग्राफ क्या है, सिस्मोग्राफ एक इंस्ट्रूमेंट है, और वही जब ये इंस्ट्रूमेंट आपका रिकॉर्ड कन्वर्ट कर रहा है तो उसको हम सिस्मोग्राम कह रहे हैं, हम कह रहे हैं उसको सिस्मोग्राम। साइंटिस्ट एनालाइज सिस्मोग्राम्स टू डिटरमाइन वेव अराइवल टाइम्स, earthquake location and characters of the ground motion. Comparing P wave and S wave arrival times at different station help locate the epicenter. हमें epicenter जो है locate करने में हेल्प मिलती है P wave और S wave के अराइवल टाइमिंग के डिफरेंस की वजह से। Now पी एस वेव हम एक न्यूमेरिकल करेंगे जिसमें पी वेव और एस वेव का अराइवल टाइम का डिफरेंस निकालेंगे। द डिफरेंस बिटवीन द अराइवल टाइम्स ऑफ पी वेव्स एंड एस वेव्स हेल्प्स डिटरमाइंस द डिस्टेंस ऑफ सेस्मिक स्टेशन फ्रॉम द अर्थक्वेक सोर्स। एग्जाम्पल लेते हैं, पी वेव का जो अराइवल टाइम है वो 10 hours 20 minutes and 10 seconds, और वहीं एस वेव्स का होता है 10 hours 20 minutes 50 seconds। जब हम इसको माइनस करते हैं, एस माइनस पी करते हैं, तो हमारे पास 40 seconds आते हैं। तो हमारे पास गैप कितना है, 40 seconds का आया। पी वेव ट्रेवल करती है फास्टर देन एस वेव, सो जो वो है वो सेस्मिक स्टेशन पे पहले पहुंचेंगी। द फादर द स्टेशन इज फ्रॉम द अर्थक्वेक, अब अगर हमारा जो सेस्मिक स्टेशन है वो दूर है अर्थक्वेक से तो टाइम गैप जो होगा वो ज़्यादा होगा, ग्रेटर होगा अराइवल टाइमिंग्स के बीच में। सिंगल स्टेशन हमारा जो है वो एस्टिमेट नहीं कर पाता है एपी सेंटर को, इसीलिए हम 3 और 3 to more स्टेशंस को इंक्लूड करते हैं। जब हम 3 स्टेशंस को इंक्लूड करते हैं तो इससे एक ट्रायंगुलेशन मेथड के थ्रू आप एपी सेंटर को लोकेट कर सकते हो। आप किसको लोकेट कर पाते हो, एपी सेंटर को लोकेट कर पाते हो। नाउ
मैग्नीट्यूड इज नॉट इक्वल टू इंटेंसिटी. वी हैव टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट ऑल्सो कि मैग्नीट्यूड इंटेंसिटी के बराबर नहीं है. मैग्नीट्यूड का मतलब है मेजर द साइज एनर्जी रिलीज्ड बाय एन अर्थक्वेक. इट इज अ प्रॉपर्टी ऑफ द अर्थक्वेक इटसेल्फ. ये एक प्रॉपर्टी है अर्थक्वेक की. A particular earthquake has one reported magnitude value. एक magnitude value होती है particular earthquake की. Modern earthquake science commonly use moment magnitude MW for large earthquakes. और intensity क्या है? Intensity means measure the effects. जो effects हुए हैं, जो strength of shaking है of a particular location, that is intensity. मतलब कितना उस एरिया पे इफेक्ट पड़ा है earthquake आने का, वो कितना शेक हुई है वो पर्टिकुलर एरिया. तो दैट इज कॉल्ड इंटेंसिटी. इट कैन वेरी फ्रॉम प्लेस टू प्लेस. अब देखो प्लेस टू प्लेस ये जो है वो वेरी करती है. और क्यों वेरी कर रही है? डिस्टेंस कितना है उस प्लेस का, डेप्थ कितनी है, वहाँ की जियोलॉजी कैसी है, वहाँ की बिल्डिंग कंडीशन कैसी है. Commonly described using intensity scales such as modified Mercalli's intensity MMI scale. Now you can see in the picture also. Magnitude देखिए, ये रहा magnitude. तो it is a measure the energy release at the source of a earthquake. ये है एक measure जो energy release को measure कर रहा है. वही intensity क्या है? Intensity में आप जो है वो shaking एक certain location पे कितना नुकसान हुआ है, that is called the intensity. बात करेंगे रिक्टर स्केल वर्सेस मोमेंट मैग्नीट्यूड की. तो रिक्टर स्केल क्या है? रिक्टर स्केल जो है वो डेवलप की थी चार्ल्स एफ रिक्टर ने 1935 में. ओरिजिनली ये क्यों डिजाइंड थी? ये डिजाइंड थी मैग्नीट्यूड फाइंड करना था हमें सदर्न कैलिफोर्निया का. और ये बेस्ड थी एम्पलीट्यूड ऑफ सेस्मिक वेव्स रिकॉर्ड्स बाय द इंस्ट्रूमेंट्स. और मोमेंट मैग्नीट्यूड क्या है? ये बेस्ड है अर्थक्वेक सेस्मिक मूवमेंट के ऊपर. ये कंसीडर करती है कौन से फैक्ट्स को? फॉल्ट एरिया को, अमाउंट ऑफ स्लिप को, रॉक रिजिडिटी को. और ये ज़्यादा सुटेबल है लार्ज अर्थक्वेक्स को जानने में, और वाइडली यूज होती है मॉडर्न अर्थक्वेक साइंस में. वही बात करेंगे हम सेस्मिक जोन्स की. तो सेस्मिक जोन्स क्या होती हैं? सेस्मिक जोन वो रीजन है जो अर्थक्वेक के हजार्ड और रिस्क लेवल के ऊपर जो है क्लासिफाइड है. जोनेशन हेल्प इन अर्थक्वेक रेजिस्टेंट planning and construction. Classification is based on the such factors like seismicity, tectonic settings and expected ground motions. मेजर हमारी ग्लोबल जो सेस्मिक बेल्ट है वो है सर्कम पैसिफिक बेल्ट, जिसे हम रिंग ऑफ फायर भी बोलते हैं. रिंग ऑफ फायर इज ऑल्सो फेमस फॉर वॉल्केनिक एक्टिविटीज. मेजर जोन है, मेजर प्रोन जोन है अर्थक्वेक और वॉल्केनोज की. अल्पाइन हिमालयन बेल्ट जो मेडिटेरियन रीजन से मिडिल ईस्ट टू द हिमालयाज और सदर्न ईस्ट एशिया तक है. मिड ओशनिक रिज सिस्टम associated mainly with divergent plate boundaries. Frequent earthquakes are generally shallow here. Now you can see the diagram of world map. You can see the world map here. और वो different जो हमारे seismic hazardous zones है वो यहाँ पे different कलर से शो किया है. लो हजार्ड है लाइट ग्रीन और डार्क ग्रीन कलर से, वहीं येलो और ऑरेंज कलर से मॉडरेट हजार्ड शो किया गया है, और हाई हजार्ड हमारा शो किया गया है पिंक एंड रेड से. और वेरी हाई हजार्ड हमारा किससे शोन है? वो शोन है हमारे डार्क कलर से. नाउ द पैसिफिक रिंग ऑफ फायर. पैसिफिक रिंग ऑफ फायर मेजर सेस्मिक एंड वॉल्केनिक बेल्ट है सराउंडिंग द पैसिफिक ओशन. ये हॉर्स शू की शेप में है, जिसमें कौन कौन से पार्ट्स इंक्लूड हैं? जापान, फिलीपाइंस, Indonesia, New Zealand, Alaska, Western North America, Andes region of South America. The ring of fire is not the perfect continuous ring. एक पूरी perfect continuous ring नहीं है. It is a broad zone of active plate boundaries around the Pacific. Subduction of oceanic plates beneath other plates produces intense tectonic activity. Here you can see the Pacific ring of fire. Earthquake को जो है वो dotted. I can show you here. The earthquake जो है वो हमारे ये है earthquake hotspots. ये जो dotted है, these are earthquake hotspots. And Mexico. जो आपकी ये लाइन है, दिस इज टेक्टोनिक प्लेट बाउंड्री. ये आपकी टेक्टोनिक प्लेट की बाउंड्री है. एंड ये जो
elevated सा एरिया है, uplifted सा एरिया है, तो these are the volcanoes. These are the volcanoes. सेस्मिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ इंडिया, अब हम देखेंगे इंडिया में जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन, इंडिया अर्थक्वेक डिस्ट्रीब्यूशन इज इन्फ्लुएंस्ड बाय इंडियन यूरेशियन प्लेट कन्वर्जेंस, इनसे इन्फ्लुएंस हो रहा है, हिमालयन टेक्टोनिक एक्टिविटी से इन्फ्लुएंस हो रहा है, एक्टिव फॉल्ट से इन्फ्लुएंस हो रहा है, नॉर्थ ईस्ट इंडियन टेक्टोनिक से इन्फ्लुएंस हो रहा है, अंडमान निकोबार सबडक्शन जोन से इन्फ्लुएंस हो रहा है, इंट्रा प्लेट सिस्मिसिटी इन अ पेनिनसुलर से भी इन्फ्लुएंस्ड हो रहा है। मेजर अर्थक्वेक प्रॉन रीजन्स हैं हमारे हिमालयन रीजन्स, हाई टेक्टोनिक एक्टिविटीज होती हैं जहाँ पे, नॉर्थ ईस्ट इंडिया कॉम्प्लेक्स प्लेट इंटरैक्शन एंड एक्टिव फॉल्ट्स हैं वहाँ पे, अंडमान एंड निकोबार सबडक्शन रिलेटेड सेस्मिसिटी, रन ऑफ कच्छ इंपॉर्टेंट इंट्राप्लेट सेस्मिक रीजन है, इंडो-गैंजेटिक प्लेट कैन एक्सपीरियंस स्ट्रॉन्ग शेकिंग इंक्लूडिंग इफेक्ट फ्रॉम द हिमालयन earthquakes. So these are all the zones, zone second to zone third, fourth, fifth and sixth. These are the 5 zones जो हमें बताई गई हैं. You can see in this picture also. So zone 6, 5 and 6 are very high risk zones जो आपकी ये रही. You can see here. ये this one also. सिस्मिक जोन्स ऑफ इंडिया जो है वो जोन 2 है, लो डैमेज रिस्क में आती है, जोन 3 हमारी मॉडरेट डैमेज रिस्क में आती है, जोन 4 हाई डैमेज रिस्क में आती है, वही जोन 5 वेरी हाई डैमेज रिस्क में आती है. लेट्स टॉक अबाउट द जोन 6. तो जो हाईएस्ट सेस्मिक कैटेगरी है वो जोन 6 जो है वो आपकी हाईएस्ट सेस्मिक कैटेगरी है. तो जोन 6 आपकी हाईएस्ट सेस्मिक कैटेगरी. मूविंग फॉरवर्ड, अर्थक्वेक के प्रिवेंटिव मेजर कौन सा, मतलब अर्थक्वेक के आने से पहले हमें क्या करना है, फॉलो अर्थक्वेक रेजिस्टेंस बिल्डिंग कोड्स, वो फॉलो करना है. इफ यू नो दैट आप कौन सी जोन में रह रहे हो तो यू हैव टू फॉलो दैट बिल्डिंग कोड्स. कंडक्ट सेस्मिक रिस्क assessment of building and infrastructure, strengthen and retrofit vulnerable structures, secure heavy furniture, shelves and equipments, prepare an emergency kit and family school emergency plan. Also conduct regular earthquake mock drills. Identify safe assembly areas and emergency exits. ये before earthquake है, ये सब चीज़ें हमें करके रखनी है. बट अगर earthquake आ जाता है तो then what we have to do? We have to do the activity, the kind of thing, drop, cover and hold. Stay away from the windows and objects that may fall. Do not use lifts during the strong shaking. Remain calm and follow the emergency plan. And what you will do after an earthquake? तो earthquake होने के बाद आप क्या करेंगे? Move carefully to open area when instructed. Check for injuries and provide basic first aid if trained. Stay alert for aftershock. जब earthquake खत्म हो जाता है तो उसके बाद भी आपको एक very slow aftershocks feel होते हैं, हल्की हल्की movements. तो stay alert. Avoid damaged building and broken electric gas infrastructure. Follow official emergency information. So this is the picture कि before आपको क्या करना है, you have to secure heavy objects. Then आपने क्या करना है, आपने drop, cover, hold on activity करनी है, जितने भी electric appliances हैं उनको switch off करना है. During the earthquake आपको identify करने हैं safe places, stay away होना है windows से, monitor करते रहना है alerts को, और आपने प्रिपेयर भी रहना है आफ्टर शॉक्स के लिए, और बाद में आपने क्या करना है, चेक फॉर द इंजुरीज. सो थैंक यू एवरीवन. अंडरस्टैंड द अर्थ रिस्पेक्टेड फोर्सेस बिल्ड अ सेफ फ्यूचर. हम वी कैन नॉट प्रिवेंट अर्थक्वेक्स, बट with the knowledge, preparedness and resilient infrastructure can reduce their impact.